આપણે પ્રાધાન્ય આપવામાં આવતું ન હતું પરંતુ તે સમયે કેટલાક એવા ખેલાડીઓ હતા કે જેમને રમતગમત ક્ષેત્રમાં હતો પરંતુ આ બધામાંથી પસાર થઈને કેટલાક ખેલાડીઓ કેટલાક તેજસ્વી તાલાઓએ પોતાનું નામ રોશન કર્યું છે ત્યારે હવે એ સમય રહ્યો નથી દર્શક મિત્રો હવે સારો સમય આવ્યો છે એટલે કે કહી શકાય કે ભારતના વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીના નેતૃત્વ હેઠળ આજે રમત ગમત ક્ષેત્રને વધારેમાં વધારે પ્રાધાન્ય આપવામાં આવી રહ્યું છે અને કેટલાક તેજસ્વી તાલાઓ નેશનલ અને ઇન્ટરનેશનલ લેવલે પોતાની નામના વધારે વધારે પ્રચલિત કરી રહ્યા છે પોતાની નામના સારી એવી મેળવી રહ્યા છે

डी स्कूल में थी और जब मैं बड़ोड़ा आई तो मैंने नवरचना के साथ में जुड़ी एज अ स्पोर्ट्स टीचर तो स्विमिंग uh, एजोर्ट्सिंग और अगर आप आप रनिंग में भी हो हो तो तो एक एक आपके पास प्लस पॉइंट होता है कि आप कहलाते हो. तो वो एक बोनस मिल जाता है आपको अगर आप तीनों स्पोर्ट्स में हो उसके अलावा मैंने साथ साथ चूंकि मैं बचपन में एनसीसी में, में भी थी योगा डिप्लोमा भी किया जिसमें मेरी बुक भी पब्लिश हुई है योगा फॉर डेली लाइफ विथ ओर बैग जिसमें मैंने मॉडलिंग की हुई है तो मुझे अपने सारे क्योंकि मैंने सबको एन्जॉय किया लाइफ में और सबको जैसे जैसे मेरे सामने अपॉर्चुनिटीज आती गई मैंने उसको पूरी तरह से निभाया और उसको जिया है तो ऐसा मैं नहीं कह सकती कि कौन सा मुझे अच्छा लगता है मुझे मैं इसने सारे अपने उपनाम बखूबी निभाए अच्छा अ साथे जो करुणा सिंह हो आपने पूछवा मा मा, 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 आप मांगे आप तु कि तुम्हें जारे तुम्हें बाड़पणमा मतलब तुम्हें नाना होता ત્યારે સૌ પ્રથમ તમે કયા સ્પોટ્સમાં જોડાયા હતા કારણ કે મેં પહેલા પણ વાત કરી કે પહેલાના સમયમાં રમતગમ ક્ષેત્રે એટલું પ્રાધાન્ય આપવામાં આવતું ન હતું તો તમે સૌ પ્રથમ કયા સ્પોટ્સમાં જોડાયા હતા મેં એસા કહોંગી કે મેં એક તરહ સે ભાગ્યશાળી થી કે મેરે પિતાજી સ્ટીલ ઓથોરિટી ઓફ ઇન્ડિયા લિમિટેડ મે आ, काम करते थे तो उन, उनका एक क्लब कल्चर होता है क्लब के साथ आ, हमें इंडोर गेम्स वगैरह सीखने मिल जाते हैं और साथ ही केंद्रीय विद्यालय में हम मैंने अपनी पूरी बचपन की पढ़ाई की तो केंद्रीय विद्यालय में स्पोर्ट्स को पढ़ाई के जितना ही मतलब एकेडमिक्स और स्पोर्ट्स को एकदम पैरेलल मानते हुए ले जाया जाता है और चूंकि मैं पापा ने हम लोग को खुली मतलब पूरा फ्रीडम था घर से ऐसा नहीं था कि भाई बाहर जाएंगे थी, सीनियर हाई जम्प का कॉम्बिनेशन था जब मैं स्कूल में थी और उस कॉम्बिनेशन में अच्छे होने के कारण जो मेरे स्पोर्ट्स टीचर थे वो मुझे हर टीम में मुझे ले जाते थे कभी कभी एज एक्सट्राज भी ले जाते थे और कभी कभी मैंने जैसे कबड्डी खोल खो टेबल टेनिस बैडमिंटन सारे गेम मैंने थ्रू केंद्रीय विद्यालय किए हुए हैं और साथ स्विमिंग और एथलेटिक्स तो मेरा मेन था जो कि मैंने एथलेटिक्स में स्कूल नेशनल केंद्रीय विद्यालय संगठन नेशनल्स खेला दिल्ली में और स्विमिंग में जब मैं स्कूल लेवल और कॉलेज लेवल तक थी तो मैंने स्टेट किया हुआ था hmm. तो मतलब बचपन से ही मौके इतने अच्छे मिले कि केंद्रीय विद्यालय का मेरा एजुकेशन और पापा का सेल में होना क्लब कल्चर वाली लाइफ थी तो बहुत कुछ सीखने को मिला काफी एक्सपोजर था और बोकारो स्टील सिटी में हम रहे हमारा पूरा बचपन वहीं बीता करुणा सिंह आज तब जो एक चैम्पियन स्पोर्ट्स चैम्पियन તો એના રિલેટેડ હું એમ પણ પૂછવા માંગીશ કે તમે આટલા બધા સ્પોર્ટ્સમાં જોડાયેલા છો અને બધામાં તમે માહિર રહ્યા છો તો તમે કોઈ અલગથી તાલીમ લીધી છે ખરી કારણ કે આજના સમયમાં એટલે થોડા સમય પહેલાંથી પણ એવું છે કે સ્કૂલમાં બાળક જાય છે પણ સાથે સાથે ટ્યુશનમાં પણ જાય છે તો ભલે તમે કીધું કે તમારા એનસીસી સ્કૂલમાં અર કેન્દ્ર વિદ્યાલયમાં ભલે તમારા સ્પોર્ટ્સના ટીચર રહ્યા છે પરંતુ અલગથી તાલીમ લીધી છે ખરે જે સ્કૂલ ટાઈમ પે તો તાલીમ નહીં હોવા કરતી થી કોઈ બી કોચિંગ स्पोर्ट्स में जो चूंकि केंद्रीय विद्यालय में एज अ सब्जेक्ट जब होता था फिजिकल एजुकेशन तो उसमें पूरी ट्रेनिंग हमारे फिजिकल एजुकेशन टीचर ही दे देते थे तो वहां भी जरूरत नहीं हुई स्विमिंग में जरूर मैं बोलूंगी कि थोड़ी दिक्कत आई क्योंकि हम क्लब के स्विमिंग पूल जाते थे और वहां कोई कोच नहीं था हम हम सब भाई बहन एक दूसरे को धक्का देके ही हमने स्विमिंग सीखी है और पूरा प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिली स्विमिंग की ट्रेनिंग मुझे कॉलेज लेवल में जब मैं हम दूसरों को देखा जो दूसरे स्टेट से आए हुए बच्चे थे डेली बॉम्बे वो लोग का बेटर स्टाइल अच्छा होता था तब हमने थोड़ा थोड़ा उसमें किया तो मैं आ, स्विमिंग और एथलेटिक्स में तो मैंने कर लिया था बचपन में मैनेज लेकिन अभी मैं क्या करती हूँ बड़ौदा में मैं पूरा फायदा उठाती हूँ जो भी कोच मुझे एथलेटिक्स के से रिलेटेड या फिटनेस से स्ट्रेंथ से मिलते हैं मैं उनके साथ जुड़ जाती हूँ चाहे मैं फीस पे करके जुड़ू चाहे कि किसी भी प्रकार से जुड़ू उनके साथ जुड़ती हूँ जितने अच्छे ग्रुप है पूरे बड़ौदा के स्पोर्ट्स ग्रुप में जो एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं अभी मैं कुलदीप भाई आर डब्ल्यू आर के साथ जुड़ी हुई हूँ वो हमेशा मोटिवेट करते हैं दूसरों को तो और मेरा मतलब मैंने एक जिम में भी जाती हूँ जिसकी कि मैंने लाइफ मेंबरशिप ले ली है इसीलिए कि मेरे को एक मोटिवेशन रहे तो मेरा रिफॉर्म फिटनेस करके मेरी लाइफ मेंबरशिप है जिम में और साथ ही मेरा स्विमिंग में भी मैंने लाइफ मेंबरशिप ले रखी है कि ताकि मैं जब तक हूँ तब तक फिटनेस के साथ तो जुड़ना ही है मुझे ये मेरा मतलब पहला કરુણા સિંઘ તમે પહેલા પણ અત્યારે તમે વાત કરી કે તમે અત્યારે તો સ્વિમર કેવા છો પ્રોપર અને એમાં તમને ગોલ્ડ મેડલ પણ મળ્યા છે તો સાથે તમે પહેલા વાત કરી કે તમે જ્યારે સ્વિમિંગ શીખવા જતા હતા ત્યારે તમને પણ ડર લાગ્યો હશે અને મોટા ભાગની પબ્લિકને આનાથી ડર તો લાગતો જ હોય છે પાણીથી જ ખાસ કરીને તો જેને સ્વિમિંગ શીખવું છે એવા લોકોએ કયા પગલા લેવા જોઈએ स्विमिंग में पानी से तो पहले डरना ही नहीं है क्योंकि पानी ऐसी चीज है कि अगर आप शहरों में सीख रहे हो तो फिर डरने की कोई बात ही नहीं है लेकिन हाँ अगर आप डीप में एक बार आप गिर भी जाते हो ना तो पानी ऐसी चीज है वो आपको पहले ऊपर फेंकता है और अगर आपने थोड़े भी हाथ पैर हिला लिए तो आप डूबोगे नहीं ये तो गारंटी रहती है पानी की तो एक पानी का डर तो निकाल ही देना है कि आप और अगर आपको फिर भी लगता है पानी का डर तो आप शैलो में सीखो शैलो में सीख के एक बार आपको फ्लोटिंग आ गई ना फिर आप अपने को किसी भी हालात में बचा सकते हो तो स्विमिंग के लिए तो मैं चाहूंगी अच्छा वीएमसी के पूल हैं, आपको प्राइवेट कोचिंग भी मिल जाती है स्विमिंग की और स्विमिंग में अभी मेरा जो खेल महाकुंभ जो नरेंद्र मोदी जी ने शुरू किया है तो बरोड़ा डिस्ट्रिक्ट में मेरे तीनों गोल्ड के साथ मैं स्टेट लेवल के लिए चूज हो गई हूँ और मेरा ये पूरा जो नेक्स्ट आ, ट्वेंटी डेज कह लो या वन मंथ कह लो पूरा खेल महाकोम स्टेट लेवल के लिए मुझे कुछ बरोड़ा के लिए अच्छा करना है उसमें मेरी पूरी ताकत मैं अपनी डाल दूंगी करुणा सिंह आप स्विमिंग તો હું તમારા પાસેથી જાણવા માંગીશ કે આજના સમયમાં સ્વિમિંગ શીખવું કેટલું જરૂરી છે કેટલું આવશ્યક છે કારણ કે થોડા સમય પહેલા જ આપણે વડોદરા શહેરની જો વાત કરે એ વાત કરતા પણ એટલું જ દુઃખ થાય છે કે વડોદરા શહેરના હરની હરની તળાવમાં બોટ દુર્ઘટના બની છે જે સમગ્ર વડોદરા સહિત સમગ્ર ભારતના લોકો જાણતા જ હોય છે અને સાથે જ મોરબીમાં પણ આવી દુર્ઘટના બની છે તો આજના સમયમાં સ્વિમિંગ શીખવું કેટલું આવશ્યક છે બહુ જરૂરી હૈ કોઈ સિર્ફ गुजरात में ही नहीं कितनी बिहार में कितनी बार नौका डूब जाती है अभी हाल में डल लेक में बच्चे स्कूल जा रहे थे उनकी नाव डूब गई तो स्विमिंग तो मैं सोचती हूँ एक सब्जेक्ट कर दो स्कूल का और उस मतलब उसमें आपको सीखना ही जरूरी है क्योंकि कई बार जब आ, देखो जो हादसे होते हैं उनके ऊपर हमारा बस नहीं होता कभी भी कुछ भी लेकिन अगर आप पानी में गिरे हो और अपने को ना बचा पाओ उसमें आपको बहुत दुख लगता है और खासकर ये जो बरोडा की बोट बोट हुई और छोटे छोटे बच्चों के साथ ऐसा हुआ तो लगा कि नहीं अब तो कंपलसरी कर दो मतलब वन बोलते हैं मेन सब्जेक्ट में डाल दो स्विमिंग क्योंकि कोई yes. भी बच्चा इस इस हालत से नहीं गुजरे ये तो मतलब मेरी भी दुआ रहेगी कि सब स्विमिंग सीखे और अपने आप को कम से कम पानी में न डूबा के कुछ गलत करें સાથે જ કરુણા સિંઘ હું આપણે એ પણ પૂછવા માંગીશ કે સ્વિમિંગ શીખવું આવશ્યક બની ગયું છે આજના સમય માટે તો આપણે જો વડોદરા શહેરની વાત કરીએ તો વીમ્સ કઈ રીતે મદદ થાય પબ્લિકને કે એ દરેક બાળકો કે મોટાથી લઈને નાના મોટા બધા જ સ્વિમિંગ શીખી શકે

एक बार स्विमिंग सीख लो आप मतलब मौके को बोलते हैं ना आपको मौके को छीनना आना चाहिए ज्यादा तो तो पैसे देके लेकिन एक बार स्विमिंग सीख लो क्योंकि स्विमिंग सीखने से एक ये भी फायदा होता है कि जैसे स्विमिंग आप एक बार एक बार सीख लेते हो तो कभी जिंदगी भर भूलते नहीं हो तो एक बार सीख लो कम से कम ये मेरी मतलब आपसे गुजारिश है

हम लोग नॉन वेजिटेरियन तो बचपन से नहीं थे अब मैंने थोड़ा अंडा खाना शुरू किया क्योंकि सब बोलते हैं प्रोटीन चाहिए शरीर को नहीं तो मेरे पिताजी नेचुरोपैथी में बिलीव करते तो हम सब के अंदर ताकत बहुत थी मम्मी दूध ताजा दूध लेके आती थी सब दूध पीते थे खूब बचपन से तो इतनी ताकत थी कि स्कूल में जब स्पोर्ट्स मीट होती थी तो मेरा लॉन्ग डिस्टेंस 400 800 में हमेशा फर्स्ट प्लेस आती थी तो वहां से मैंने शुरुआत की और लगा कि नहीं मैं अच्छा कर सकती हूँ तो मैंने इसको कंटिन्यू

तो हूं जानवा मांगेस कि तुमने અત્યાર સુધી કેટલી સાયકલિંગ કરી છે એટલે કે કેટલા કિલોમીટર નો અંતર કાપ્યા છે અને સાથે એનો ઉદ્દેશ્ય શું છે સાયકલિંગ કા એસા ہوا કે સાયકલિંગ મે બહોત ની કરતી થી مجھے સાયકલિંગ આતી થી લેકિન એસા કભી લેકિન જો કોવિડ આયા જબ તો ઉસ સમય ساری સ્વિમિંગ પૂલ બંધ હો ગયે જીમ બંધ હો ગયે અભી સમજ મે નહી આ રહા સા કે અપને કો ફિટ કેસે રખુ તો એક સાયકલિંગ એસા માધ્યમ લગા કે અપના સાયકલ લેકે નિકલ જાવ ઓર ઉસ બીચ મે ऐसा मौके ऐसे आ गए कि एक आई है उसके हुए ऑल इंडिया लेवल पे टारगेट तो तो देना है कितना कर सकते हो। तो हंड्रेड डेज चैलेंज में मैंने डेली एट्टी किलोमीटर कभी सुबह फोर्टी की शाम को फोर्टी किया या थर्टी सिक्सटी ऐसा रेशियो करके मैंने सुबह शाम जो साइकिलिंग की आ, 80 डेली तो होते हैं बीआरएम उसको बोलते है। तो मैंने फिर उसमें 200 बीआरएम किया जिसमें हम यहां से अहमदाबाद गए और अहमदाबाद से लौट के आए तो उसमें टाइम लिमिट होता है तो आपको विद इन थर्टीन आवर्स खत्म करना होता है मैंने ट्वेल्व आवर्स में मेरा हो गया था Uh, okay. यहाँ से अहमदाबाद जाके आना तो वो मेरे मतलब अच्छे और मैक्सिमम वाले इवेंट्स है साइकिलिंग के फिर मैंने वाई एच का वन वीक uh, का चैलेंज लिया था सेवन डेज चैलेंज उसमें भी मैंने डेली सेवेंटी uh, कभी फोर्टी ऐसा करके मैं uh, uh, गुजरात लेवल पे फर्स्ट आई Okay. तो मतलब क्या होता है जब आप कुछ करते हो और अच्छा करते हो आपको मजा आता है तो जितने भी कंपटीशन मेरे रास्ते में आते गए मैंने उन सब में भाग लिया कभी पोजीशन आई कभी नहीं भी आई क्योंकि ऐसा वो बोलते हैं कि अगर आप जीतते हो तो अच्छा है लेकिन आप जब हारते हो तो अनुभव भी होता है और आपका नुकसान नहीं होता आपके शरीर को तो ये जो फिटनेस की चीज है वो आपको आपके शरीर को, तो को मिलेगी हाँ इसलिए अतरे कीधु वक्त मतलब कोविड दरमियान ते साइकलिंग कर અ એ સમય કે જારે કોઈ બહાર નીકળવું પણ પસંદ હતું કરતો કે નતાજ નીકળતા કે બધાને જ ડર લાગતો તો કે કોવિડ જેવો વાયરસ એ લોકોની અંદર આવી શકે છે એ દરમિયાન તમે કર્યું છે રાઈટ હા अर्લી મોર્નિંગ મે કોઈ પ્રોબ્લેમ નહી થી ઈવન પોલીસ ભી જો બરોડા પોલીસ ભી બહુ સપોર્ટ કરતી થી અગર આપ દોડ રહે હો રોડ પે સબે મે સાયકલિંગ કર રહે હો તો કભી કિસીને ટોકા નહી બલકી ઉલટે સપોર્ટ કિયા ઓર હમે પતા હે કે સબે મે વાતાવરણ એકદમ શુદ્ધ હે ઓર આધા તો બોલતે હે ના इनका वायरस का डर जो बैठ जाता है वो आदमी को मार डालता है या, या खा जाता है तो हाँ, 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 आपको मेंटली स्ट्रॉन्ग रहना पड़ता है जो आपको स्पोर्ट सिखाता है घनी बड़ी बात करी कोरोना से અત્યારે હવે હું આપણી પાસેથી એ જાણવા માંગીએસ કે તમે જેટલા પણ સ્પોર્ટ્સમાં જોડાયા છો એ બધાના જો આપણે ભેગા કરીએ તો તમે કેટલા ગોલ્ડ મેડલ મેળવ્યા છે એના વિશે વાત ગોલ્ડ મેડલ્સ ऐसे તો અલગ સે મેને ગીને નહીં હે કોકી સ્કૂલ મે તો એથ્લેટિક્સ મેં કઈ બાર સિલ્વર ભી આયા હે લેકિન મેરે ટોટલ મેડલ નીયર અબાઉટ ફોર 400 હો ગયે હોંગે જિસમે કી એથ્લેટિક્સ કે મેઈન मेडल है और अब मैंने आफ्टर कॉलेज जब मैंने स्विमिंग अपनी इम्प्रूव की है तो स्विमिंग के भी काफी मेडल हो गए हैं और तो टोटल होंगे एथलेटिक्स uh, के अगर 150 होंगे तो स्विमिंग के uh, 200 जैसे हो गए होंगे अब और मैंने क्योंकि क्या होता है थ्री हंड्रेड फिफ्टी के बाद मैंने काउंटिंग छोड़ दी और मैंने सारे अपने आ, आ, कबर्ड में लगा दिए तो मैं ऐसे खो कभी भी निकाल के गिनती नहीं हूँ और जो मेरे सबसे प्रेस्टिजियस मेडल्स हैं जैसे इंटरनेशनल इवेंट्स के या खेल महाकुंभ स्टेट गोल्ड भी है मेरा स्विमिंग का जो मैंने फोर्टी टू फिफ्टी नाइन का जो रेंज होता है उस कैटेगरी में मैं उस समय फिफ्टी सेवन ईयर्स की थी और मैंने स्विमिंग गोल्ड लिया तो वो भी मेरे लिए बहुत मायने रखता है तो उसको मैंने फिर अलग एक फाइल में अरेंज कर

પ્રોગ્રામ જે આયોજિત કરવામાં આવ્યો હતો એમાં સ્વિમિંગમાં તમને ત્રણ ત્રણ ગોલ્ડ મેડલ મળ્યા છે અને એથ્લેટિક પણ ત્રણ તો મને ક્વેશ્ચન એ થાય છે કે ત્રણ કેવી રીતે હોય શકે કોમ્પિટિશન એક જ છે તો હા Actually, क्या होता है पावर लिफ्टिंग है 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 या weight lifting है, या boxing है, उसमें उसमें आप एक उसमें fight करते हो लेकिन हमेशा athletics और स्विमिंग में आपके पास options बहुत होते हैं swimming में आप अगर अपने टोटल लगाने जाओगे तो टोटल इवेंट्स uh, अगर काउंट करोगे तो चौदह से पंद्रह हो जाते हैं क्योंकि चार स्ट्रोक्स होते हैं बटरफ्लाई फ्री स्टाइल बैक स्ट्रोक ब्रेस्ट स्ट्रोक उसमें भी मतलब uh, बोलते ना

तो उसमें आपकी कैटेगरी फिक्स कर देते हैं कि नॉट मोर देन थ्री इवेंट्स आप पार्ट ले सकते हो स्विमिंग में आप मैक्सिमम थ्री इवेंट्स में पार्ट ले सकते हो और वैसे ही आप एथलेटिक्स में भी अपना चूज करके अपने बेस्ट थ्री इवेंट्स में पार्ट लो तो उसमें भी मैंने अपने इसमें क्या होता है बचपन से चुकी स्पोर्ट्स में तो आप अपनी एक स्ट्रेटेजी बनाते हो कि आप कौन से स्पोर्ट्स में लोगे या कौन से इवेंट में लोगे तो चांसेस ज्यादा है नेचुरली सभी कोई जीतने के लिए जाता है और वो भी जब इंटरनेशनल लेवल पे जाता है हुँ. तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ जैसे श्रीलंका जब गई तो मुझे पता था कि मेरा बॉडी वेट है तो मैं शॉर्ट डिस्टेंस में नहीं अच्छा कर पाऊंगी तो मैंने थ्री किलोमीटर वॉक में लिया Okay. तो बाकी इवेंट्स में तो मेरा नहीं हो पाया थ्रोज में मेरा नहीं आई पोजीशन लेकिन फिर थ्री किलोमीटर वॉक में मेरी सिल्वर आई okay. तो वो भी मेरे लिए बहुत खुशी okay. की बात थी क्योंकि जो श्रीलंकन जिस जिसके साथ मैं सेकंड आई हूँ वो वर्ल्ड लेवल पे पोजीशन लाती है वो लेडी तो uh, एक खुशी की बात हो जाती है बहुत अद्भुत करुणा सिंह हूँ आपने ये पूछवा मांगी कि तमें पहला पॉइंट जनवे कि तब बाढ़ स्पोर्ट्स में जुड़ेला छो तो હવે વળાંક ત્યાં આવે છે કે તમારું લગ્ન પછી આમાં મોટો વળાંક આવ્યો છે ખરો તમારા સ્પોર્ટ્સને લીધે મતલબ જસે મેને بچપન મેરે હસબન્ડ કા એસા હુઆ કી વો સ્પોર્ટ્સ ઉનકો દેખના પસંદ હે લેકિન વો ખુદ નહીં ખેલતે હે તો મુજે એક તો ઉનસે કંપની નહીં મિલતી થી બહાર જાનને કે લિયે ઓર મેને અપની બોલતે હે જિંદગી કે હર પહલુ કો પૂરી તરહ સે એન્જોય કિયા હે શાહી કે બાદ હી મેરી બેટી આ ગઈ जल्दी आ गई लाइक विद इन वन ईयर तो वैसे तो मैंने उसको पूरा अपना दिया नवरचना मैंने इसीलिए एज अ स्पोर्ट्स टीचर किया क्योंकि मैं चाहती थी कि मेरी बेटी को मैं बरोड़ा के वन ऑफ द बेस्ट स्कूल में पढ़ाऊं तो मैंने नवरचना में एज अ स्पोर्ट्स टीचर ज्वाइन किया और बेटी भी वहीं फिर उसको भी एडमिशन कराया तो लाइक ऐसा हुआ कि मैंने वो फेज में फिर अपने ऊपर ध्यान नहीं दिया mm -hmm. बच्चे पे ध्यान दिया वो थ्रू आउट वो भी नवरचना टॉपर रही आई स्टूडेंट रही अभी बाहर अपनी सेवा दे रही है तो मैंने मतलब ऐसा मैं कुछ मेरे को कोई गिल्ट नहीं है कि गैप गैप आ गया बस वो गैप के कारण मेरा थोड़ा वेट पुट ऑन हो गया जो कि okay. अभी मैं चेक रखने की कोशिश करती हूँ और फिर मैंने पूरे 20 से 25 साल बाद मैंने वापस जैसे ही मैं फ्री हो गई बेटी की शादी हो गई मैंने वापस अपने को इसी लाइन में और चूंकि

तुम्हरे कंपैरिजन में जो महिलाओं गृहिणियों छे मतलब कि हाउसवाइफ छे ये लोग विशेष रूप से मतलब मेरा जो कि ये बहुत पर्सनल हो जाता है क्योंकि कई मेरी एज की लेडीज होती हैं जिनको कि भजन मंडली में जाना बहुत अच्छा लगता है या मंदिर में समय बिताना अच्छा लगता है तो वो उनकी चॉइस है लेकिन मुझे स्पोर्ट्स में टाइम बिताना अच्छा भी लगता है तो मैं अपने शौक से पर मैं चाहती हूँ कि सभी को कम से कम अपने को एक घंटा दिन में देना ही चाहिए क्योंकि आज जो बीमारियां आ रही हैं वो आधी बीमारियां तो आपकी वैसे ही ठीक हो जाएंगी सिर्फ अगर आप फिटनेस करते रहोगे तो मुझे और मुझे बहुत ज़्यादा जैसे बोलते हैं ना लेडीज़ जो बैठ के गॉसिप करती हैं या किटी yes. पार्टी वो मुझे शुरू से पसंद नहीं थी okay. तो मैं अपना टाइम हमेशा कुछ सीखने में मैंने कभी बेटी को भी क्लास में डाला तो मैंने फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कर लिया कभी कभी किसी और तो कार ड्राइविंग सीख ली ऐसे करके मैं अपने टाइम को हमेशा यूटिलाइज करती हूँ तो वो फायदा कर तो वो लेडीज़ का अलग चॉइस होती है पर मैं चाहूंगी कि हाँ सब फिटनेस में आए એટલે કરુણા સિંઘ અત્યાર સુધી તમે આટલા બધા સ્પોર્ટ્સમાં જોડાયા અને સક્સેસ પણ રહ્યા છે તો હવે આગળનો શું ગોલ છે अभी तो मेरा यही है इसीलिए मैंने देखो कई जगह जो फिटनेस की चीजें थी उसमें लाइफ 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 मेंबरशिप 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 ले ली स्विमिंग की मेरी लाइफ है, जिम की मेरी मेरी है है जिम और मैं हूं कि मैं चाहती कि ऐसे चलते फिरते चली जाऊँ ये मेरी जिंदगी का आखिरी पड़ाव मैं जीना फिर से वैसे जैसे बोलते ना आपका बचपन सबसे अच्छा होता है तो मैं चाहती हूँ मेरा बुढ़ापा भी वैसा ही हो पूरे फ्री और फ्री माइंड हो गया है क्योंकि हम मतलब जैसे बोलते ना बच्चों को अगर आप अच्छे से सेटल कर देते हो तो आप फ्री हो जाते हो तो मैं अब अपना वही बोलती ना फिर से बचपन को बुढ़ापा कह लो जो भी है इसको पूरा एंजॉय करके जीना चाहती हूँ करुणा सिंह जे पर महिलाओं के जे छोकरियों छे लोगों स्पोर्ट्स में आवा मांगती होए एवा लोगों ने तम्मे शु के आवा मांग चो मैसेज आप चो ये तो मतलब स्पोर्ट्स में तो सबको आना ही चाहिए अगर आप टीम इवेंट में हो और आप बहुत अच्छे हो तो आपको मोटिवेशन बहुत जरूरी है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि टीम के अगर सब मेंबर्स इतना परसेंट नहीं दे रहे हैं तो आपका आपका 100 परसेंट वेस्ट हो जाता है तो आप कोशिश करो कि अगर आप किसी टीम गेम में भी हो तो एक इंडिविजुअल गेम जरूर ले लो अगर आपके अंदर लगन है और आप अपना हंड्रेड देते हो तो आप किसी भी इंडिविजुअल इवेंट में जरूर आगे आओगे तो वो एक आप अपना टारगेट कि टीम के साथ एक कोई भी इंडिविजुअल इवेंट जरूर रखो तो वो आपका एक मोटिवेशन होगा क्योंकि ह्यूमन नेचर है वो हमेशा तारीफ चाहता है दूसरे से अप्रिसिएशन चाहता है तो जब आप अच्छा करोगे तो आप लगे रहोगे और सबको स्पोर्ट्स में तो आना ही चाहिए क्योंकि फिजिकल फिटनेस से आपका सब कुछ इंप्रूव होता है मेंटल लेवल और मतलब बोलते हैं ना आप तंदुरुस्ती के साथ खुशी खुशी जीते हो अपनी जिंदगी mm -hmm. Uh, करुणा सिंह एक uh, मैसेज हर, तो हर, हर, हर सेकंड को पूरा बोलते ना उसका पूरा मजा लो और कोई और कभी भी जैसे बोलते ना कभी कभी कुछ बुरा भी होता है तो ये सोचो कि आपका कुछ अच्छा होने वाला है शायद इसीलिए ऐसा कुछ हुआ तो जिंदगी को खुल के जियो

અને હજી પણ આગળ પણ એ એટલા જ એમની નામના પ્રસિદ્ધિ કરશે એ મારો વિશ્વાસ છે અ કરુણા સિંહ આપ અહીં આવ્યા અમારા નેશન પ્લસ ન્યૂઝના સ્ટુડિયોમાં અને અમારા દર્શક મિત્રો સુધી ખૂબ સારી માહિતી પહોંચાડી એ બદલ ખૂબ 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 આભાર દર્શક મિત્રો આવી જ રીતે નવા નવા કાર્યક્રમ અને દેશ દુનિયાના સમાચાર જોવા માટે આપ જોડાયેલા રહો નેશન પ્લસ ન્યૂઝની સાથે જય વડોદરા સમાચારોના સતત અપડેટ માટે નેશન પ્લસ ન્યૂઝના યુટ્યુબ ચેનલ ને સબસ્ક્રાઇબ કરો બે લાયકન દબાવો અને ફોલો કરો ઇન્સ્ટાગ્રામ ફેસબુક અને ટ્વિટર પર